अरे भीम देखो ना, राजू ने किसी चुटकी का साइकिल ही तोड़ दिया। अब क्या करूं बताओ। अरे टुनटुन मुझे अब चिंता मत करो और ऐसे मत डांटो। राजू ने तो गलती से साइकिल तोड़ दिया। मैं एक चुटकी के लिए प्यारा सा साइकिल बना देता हूँ। आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं। बच्चों से तो ऐसी गलती हो जाती है। मैं एक प्यारा सा क्यूट सा साइकिल आपके चुटकी के लिए भी बना दूंगा। लेकिन राजू अभी रो रहा है, उसके लिए मेरे को एक प्यारा सा साइकिल बनाना पड़ेगा। मैं जब तक बना रहा हूँ साइकिल, आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। चलो फाइनली साइकिल बन गया और राजू इसे चला के दिखा। ठीक है पापा, वाह वाह मज़ा आ रहा है, अब मैं चलाऊँ।